أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر، خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم يخرجون من الأجداث سراعا يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر، مهطعين إلى الداعي، يقول الكافرون هذا يوم عسير. صدق الله العظيم. اللہ رب العزت کا بے انتہا فضل و کرم، بڑا احسان ہوا کہ اللہ رب العزت نے ہم سب کو ایک اہم فریضہ عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اور اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے ہم سب کو تھوڑی دیر بیٹھ کر قرآن مجید کی مختصر تفسیر سننے کا موقع نصیب فرمایا. جن آیتوں کی تلاوت کی گئی ہے یہ سورۃ القمر کی آیتیں ہیں. گزشتہ یہ مضمون بیان کیا گیا تھا کہ کفار مکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کا مطالبہ کیے ہیں کہ آپ کوئی نشانی پیش کریں، کوئی معجزہ پیش کریں. اللہ کے حکم سے نشانی ظاہر ہوا، معجزہ ظاہر ہوا، لوگ جو ہے معجزہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھا اور انکار کرنے لگے. یہاں تک کہ جو قافلے باہر گئے ہوئے تھے انہوں نے بھی اس معجزے کی جو ہے نشاندہی کی، اس کی تصدیق کی، اس کے باوجود بھی یہ لوگ نہیں مانے. ان کے پاس امم سابقہ کی بڑی بڑی خبریں آئی، ان کے واقعات ان کے پاس آئے، حکمت بھری باتیں ان کے سامنے بیان کی گئی، پھر بھی جو ہے اس سے یہ کیا کر رہے ہیں، ساری نشانیوں کو دیکھ کر، معجزات کو دیکھ کر اور جو ہے حکمت بھری باتوں کو سن کر بھی جو ہے یہ روگردانی کر رہے ہیں. تو اللہ آگے چل کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دے رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں فتول عنہم، آپ ان کی طرف سے اعراض کیجئے، آپ ان سے کیا کیجئے، منہ پھیر لیجئے، ان سے اعراض کیجئے، آپ زیادہ ٹینشن نہ لیجئے. آپ فریضہ تبلیغ کر رہے ہیں، آپ اپنے فریضے کو ادا کر رہے ہیں، لیکن اس کے چکر میں زیادہ ٹینشن نہ لیجئے. اللہ تبارک و تعالیٰ تسلی دے رہے ہیں. قرآن مجید کے اندر بھی کئی مقامات پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے تسلی دی گئی، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دلی تمنا یہ تھی، دلی خواہش یہ تھی کہ میری امت کا کوئی فرد جہنم میں نہ جائے، سب کا سب جنت میں جانے والے بن جائیں، سب کے سب سیدھے راستے پر رہیں. یہ دلی تڑپ تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. لیکن جس کی قسمت میں ہدایت نہیں اور جس کی قسمت کے اندر ایمان لکھا ہوا نہیں، تو ایسے لوگوں کے بارے میں زیادہ ٹینشن نہ لیں. یہ جو انکار کر رہے ہیں معجزات کا، یہ جو انکار کر رہے ہیں قرآنی آیات کا، یہ جو انکار کر رہے ہیں جو حکمت بھری باتوں کا جو آپ ان کو سمجھا رہے ہیں، اس انکار کا ایک وقت متعین ہے. جب وہ وقت آ جائے گا تو اس میعاد میں، اس وقت کے اندر جو ہے ان کو کیا دی جائے گی، سزا دی جائے گی. قرآن مجید کے اندر سورہ شعراء کے ابتدا کے اندر بھی اللہ رب العزت نے جو ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے تسلی والے جملے کہے ہیں، اور کہے ہیں لعلک باخع نفسک الا یکون مؤمنین، کہ شاید کہ یہ لوگ اگر ایمان نہ لائیں تو کیا آپ اپنی جان کو گنوا دیں گے، کیا آپ اپنے آپ کو ہلاک کر دیں گے یہ لوگ ایمان اگر قبول نہ کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دیتے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو سمجھاتے تھے، بتاتے تھے، سیدھے راستے کا پیغام دیتے تھے، تو لوگ جب مانتے نہیں تھے تو اللہ کے رسول کے اوپر ایک ٹینشن سوار ہو جاتا تھا. کیا ہوتا تھا؟ ٹینشن، جیسا کہ معجزہ کو ظاہر کر دو تو ہم ایمان قبول کریں گے، اور جو ہے بڑی اللہ کے رسول نے دعا کی ہے، معجزہ ظاہر ہوا، پھر مکر گئے، ایمان قبول نہیں کیے، یہ ایک ٹینشن کی بات. داعی کے لیے کیا ہوتا ہے، یہ ایک ٹینشن کی بات ہوتی ہے. تو گویا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے بڑے ٹینشن میں آ جاتے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اے پیغمبر، ان کے یہ ایمان قبول نہیں کریں گے تو کیا آپ اپنی جان کو گنوا دیں گے؟ بالکل آپ ایسا نہ کریں، آپ ہرگز اتنا ٹینشن نہ لیں. آپ کا کام سمجھانا ہے، آپ کا کام بتانا ہے، یہ سیدھے راستے پر آئے، سن کر
तो अच्छी बात है, अगर ना आए तो इनकी सज़ा इनको मिलने वाली है, आप ज़्यादा टेंशन के अंदर मुबतला न हो। यहाँ पर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वही खिताब फरमाया कि ये मुशरिकीन मक्का इन मोजिज़ात का इनकार कर रहे हैं और हिदायत के करीब नहीं आ रहे हैं। फतवल्ला अनहुम, तो आप उनसे एराज कीजिए, आप उनसे क्या रहिए, एराज कीजिए। यौम यदउ दाई इला शैइन नुकुर, जिस दिन पुकारने वाला एक नागवार चीज़ की तरफ पुकार कर बुलाएगा, जिस दिन पुकारने वाला पुकारेगा एक नागवार चीज़ की तरफ। पुकारने वाला कौन है? यह हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं, फरिश्ते मुराद हैं। हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम पुकारेंगे, पहली मर्तबा जब सूर फूंका जाएगा दुनिया का सारा निज़ाम दरहम बरहम हो जाएगा, ये ज़मीन और जो है ये पहाड़, ज़मीन के अंदर जलजला और जो है पहाड़ अपनी जगह से हट जाएंगी और रूई और कालों की तरह जो है उड़ते फिरेंगे और इसी तरीके से सारे इंसान मर जाएंगे। जब फिर दोबारा सूर फूंका जाएगा तो जो है गोया कि एक दावत दी जाएगी हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम की तरफ से कि आ जाओ मैदाने महशर की तरफ, आ जाओ हिसाब के लिए, जमा हो जाओ अपने उन आमाल को, उन आमाल का बदला लेने के लिए जो तुमने दुनिया की ज़िंदगी के अंदर किया है। तो एक नागवार चीज़ की तरफ उनको बुलाया जाएगा और काफिर ऐसी काफिरों के लिए तो नागवार चीज़ ये होगी, यानी एक ऐसी चीज़ की तरफ उनको बुलाया जाएगा खुसूसी तौर पर, उसमें सब आ जाएंगे, खुसूसी तौर पर जो काफिर होंगे उनका दिल इससे खुश नहीं होगा क्योंकि उसके पास ईमान नहीं है, उसके पास हिदायत नहीं है। और वो जो वहाँ पर मैदान महशर में जमा होंगे वहाँ पर जो है उनको नागवारी होगी, क्या होगी उनको, नागवारी होगी। फिर फरमाया गया खुशअन अबसारुहुम यखरुजून मिनल अजदास, उनकी निगाहें झुकी हुई होंगी और वो अपने कब्रों से निकल रहे होंगे, कअन्नहुम जरादुम मुंतशिर, गोया कि वो बिखरे हुए परवाने हों, गोया कि वो बिखरे हुए टिड्डियाँ हों, गोया कि वो बिखरे हुए क्या हैं, टिड्डियाँ। जब दोबारा सूर फूका जाएगा लोग कब्रों से निकलेंगे, जो जहाँ मरा है जिस जगह पर जहाँ उसकी कब्र है हर आदमी अपनी कब्र से क्या होगा, निकल खड़ा होगा और मैदान महशर की तरफ लोग क्या होंगे, दौड़ रहे होंगे, जमा हो रहे होंगे। और यहाँ पर फरमाया गया टिड्डियों की तरह जो है जब ये कब्र से निकल रहे होंगे तो गोया के टिड्डियों की तरह क्या हो रहे हैं, भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं। टिड्डी आमतौर पर जो है बारिश के मौसम में और हल्की सी गर्मी के मौसम में टिड्डियाँ ज़्यादा ज़ाहिर होती हैं, जो आम तौर पर फसलों को भी क्या कर देती है, वो ख़राब कर देती हैं। टिड्डियों का अजाब फिरौन के ऊपर आया था, फिरौनियों के ऊपर भी आया था, जिसके अंदर पांच अजाबात का तस्किरा है, फ़ारसलना अलैहिम तूफ़ान वल जराद वल कुम्मल वल ज़फ़ादी वल दम आयात मुफ़स्सलात, ये पांच अजाबात का तस्किरा है। उसके अंदर एक अजाब फिरौन और फिरौनियों पर यह भी आया था कि टिड्डियों का अजाब, उनके ऊपर क्या आया था, टिड्डियों का अजाब आया था। इतने बेशुमार टिड्डियाँ थी कि बताया जाता है कि जो वो आसमान की तरफ गौल के गौल जब वो उड़ते थे तो सूरज सही तौर पर नज़र नहीं आता था। तो जो है इब्तिदा से लेकर जितने लोग दुनिया के अंदर आए हैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आखिरी इंसान तक जो सब मर जाएंगे, जो कब्रों में होंगे, जो मरे हुए होंगे, सबके सब जो एक साथ जब उठेंगे तो गोया के वो टिड्डियों की तरह होंगे, गोया के एकदम जो जमा हो रहे हैं गोया के वो टिड्डी की तरह हैं। टिड्डी से जो है मिसाल दी गई है, तो जो है ये लोग जो है कब्रों से जो उठेंगे तो जो है इनकी निगाहें झुकी हुई होंगी और जो है कअन्नहुम जरादु मुंतशिर, गोया के वो बिखरे हुए टिड्डी हैं। मुहतईना इलद्दा, पुकारने वाले की दावत पर दौड़ रहे होंगे, जो पुकार रहे होंगे, जो बुला रहे होंगे, उनके बुलावे पर वो दौड़ रहे होंगे। कौन दौड़ रहे होंगे, लोग क्या हो रहे होंगे, मैदान महशर की तरफ दौड़ रहे होंगे। हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम की पुकार पर लोग क्या होंगे, दौड़ रहे होंगे। यकूलुल काफिरून हाज़ा यौमुन आसिर, काफिर लोग कहेंगे ये तो बड़ा सख्त दिन है, काफिर लोग क्या कहेंगे, ये तो बड़ा सख्त दिन है, ये तो बड़ी परेशानी का दिन है। क़यामत का जब मंज़र सामने आएगा, मैदान महशर का मंज़र जब सामने आएगा, सब लोग जो है वहाँ पर जमा होंगे, ईमान वालों पर उतनी दहशत नहीं होगी और काफिर लोगों के ऊपर हद से ज़्यादा दहशत होगी और वो दहशत के अंदर क्या होंगे, मुबतला होंगे। और इसी तरीके से जो फरमाया गया कि वो कब्रों से निकलेंगे, तो गोया कि वो कब्रों से निकलेंगे
उनकी निगाहें झुकी हुई होंगी गोया कि वो बिखरे हुए टिड्डियाँ हों। और जो है सूरतुल मआरिज के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान फरमाया, यौम यखरुजून मिनल अजदासि सिराआ कअन्नहुम इला नुसुबिन यूफिदून, कि उस दिन जब वो अपने कब्रों से निकलेंगे तेज़ी के साथ दौड़ रहे होंगे गोया के वो अपनी परस्तिश की तरफ जा रहे हों। गोया के बुत की पूजा की तरफ क्या है वो तेज़ी से दौड़ रहे हों। खाशियतन अबसारुहुम तरहकुम जिल्ला, उनकी निगाहें झुकी हुई होंगी और उन पर जिल्लत छाई हुई होगी। ज़ालिकल यौमुल लज़ी कानू युआदून, ये इस वजह से कि ये जिस दिन का इनसे वादा किया जाता था ये उस दिन जो है उनको उनके ऊपर जिल्लत छाई होगी होगी कि उस दिन का उनसे क्या किया जाता था, वादा किया जाता था, उस वादे के दिन का ये इनकार करते थे, जिस इनकार की बिना पर आज इनके ऊपर क्या है जिल्लत छाई हुई है। काफिर लोग जो है बड़े हसरत के अंदर अफसोस के अंदर जो है मैदान महशर के अंदर होंगे। यहाँ तक बतलाया जाता है, दूसरे मकाम पर भी आता है व यकूलुल काफिरु या लैतनी कुंतु तुराबा, कि काफिर लोग कहेंगे काश कि मैं मट्टी हो जाता, मैं मट्टी रहता और जो है मुझे सवाल नहीं होता, मेरा हिसाब नहीं होता, मेरा किताब नहीं होता। गोया के अफसोस का क्या करेंगे वो इजहार करेंगे। और इसी तरीके से जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो है सूरतुल फुरक़ान के अंदर भी जो है उस क़यामत के मंज़र को, उस मैदान महशर के मंज़र को बयान फरमाया कि अल मुल्क यौम इज़्ज़िनिल हक़ुल रहमान, उस दिन बादशाहत हकीकी बादशाहत रहमान के लिए है। हकीकी बादशाहत किसकी होगी उस दिन, रहमान की होगी, अल्लाह की होगी। वकान यौमन अलल काफिरीन असीरा, और काफिरों पर वो दिन बड़ा सख्त होगा, और उस दिन और वो काफिरों पर जो है वो दिन क्या होगा, सख्त होगा। रहमान की बादशाहत होगी, हुकूमत होगी। अनल मलिक अनल जब्बारून अनल मुतकब्बिरून, अल्लाह कहेगा मैं बादशाहों का बादशाह हूँ, मैं हूँ आज बादशाह, बताओ और कौन बादशाह है, कौन अपने आप को बादशाह जाहिर कर रहा है। अनल मुतकब्बिरून अनल जब्बारून, कहाँ है मुतकब्बिरीन, कहाँ है जब्बारीन, आ जाएं। अल्लाह जलाल के अंदर होंगे और जो है अपनी बादशाहत का क्या करेंगे अल्लाह ताला बयान करेंगे और कहेंगे कि आज मेरी हुकूमत है, कहाँ है मुतकब्बिरीन, आ जाओ। ये होगा, फरमाया गया कि वो काफिरों पर वह दिन सख्त होगा। वयौम यअज़ु ज़ालिमु अला यदै, उस दिन ज़ालिम लोग अपने जो है हाथों को जो है काटेंगे और अपने उंगलियों को अपने हाथों को क्या करेंगे वो काटेंगे। यकूलु यालैतनी इत्तखज़्तु मअर रसूलि सबीला, कहेंगे ऐ काश कि मैं रसूल के रास्ते पर होता, ऐ काश कि मैं रसूल के रास्ते पर होता। आज मौजिज़ा को झुटला दिया, आज नबी की बातों को झुटला दिया, आज नबी दावत देने के लिए आए, आज नबी समझाने के लिए आए, उनका मजाक उड़ा दिया, उनको गालियाँ दे दी और जो है उनको जो है तरह तरह के जुमले कस दिए। आज तुमने जो कहना था कह लिया, लेकिन उस दिन क्या कहेंगे, काश कि मैं रसूल के साथ होता। वो अफसोस का इजहार करेंगे, लेकिन वो अफसोस उनको वहाँ पर कुछ काम आने वाली नहीं होगी। तो फरमाया गया कि जालिम अपने हाथों को काटेंगे, कहेंगे काश कि मैं रसूल के साथ होता। या वैलता लैतनी लम अत्तखिज फुलानन खलीला, ऐ काश कि मैं फुलां को अपना दोस्त न बनाता, हाय मेरी शामत कि मैं फुलां को अपना दोस्त नहीं बनाता। लकद अदल्लनी अन ज़िक्र बाद इज़ जाअनी, कि मुझे गुमराह कर दिया नसीहत आने के बाद, मैं बाद इसके कि मेरे पास नसीहत आ गई मैं गुमराह हो गया। वकान शैतान उल इंसान खजूला, और शैतान जो है इंसान का जो है इंसान के लिए चालबाज है। फरमाया गया इसके अंदर जो है इशारा किया गया है उकबा इबन अबी मुईद की तरफ। उकबा इबन अबी मुईद ने एक मौके पर जो है सरदारान कुरैश को दावत दी, उसी के अंदर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उन्होंने दावत दी। जब दावत दी, दावत के अंदर गए तो अल्लाह के रसूल ने एक शर्त रखी, ये शर्त रखी कि मैं तुम्हारा खाना उस वक्त खाऊंगा कि जब तुम कलीमा पढ़ लो, जब तुम ईमान कबूल कर लो। तो उकबा इब्ने अबी मुईद ने सोचा कि आया हुआ मेहमान यूं ही चला जाए, खाए बगैर चला जाए, ये अच्छा नहीं होगा, लोग क्या कहेंगे और एक बेइज्जती हो जाएगी। इसलिए जो है उस वक्त उकबा इब्ने अबी मुईद ने कलीमा पढ़ लिया, ईमान कबूल कर लिया, और जब जो है खाने से फारिग होकर चले गए तो उनका ख़ास दोस्त था उमैया बिन खल्फ। उकबा इब्ने अबी मुईद का ख़ास दोस्त उमैया बिन खल्फ था। उमैया बिन खल्फ ने कहा कि क्या तू ईमान कबूल कर लिया, क्या तू कलीमा पढ़ लिया,
उसने कहा कि बात ऐसी थी, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना खाने को तैयार नहीं थे और जो है कलीमा पढ़ने के लिए कहा, मैंने ईमान कबूल कर लिया। उमैया बिन खल्फा ने कहा कि अब मैं तुम्हारा खाना नहीं खाऊंगा, अब हमारी दोस्ती तुम्हारी दोस्ती ख़त्म। अगर दोस्ती को बरकरार रखना चाहते हो तो तुम एक काम ये करो कि जिस मुंह से तुमने जो है कलीमे का इकरार किया उसी मुंह से जाकर तुम कलीमे का क्या कर दो, इनकार कर दो। मेरे हाल वो अपने दोस्त के चक्कर में उकबा इबन अबी मुईद आ गया, उमैया बिन खल्फ के चक्कर में आ गया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर उसने जो है कलीमे कुफर को इख्तियार कर लिया और जो है इस्लाम का इनकार कर दिया। तो बहरे हाल ये उकबा इबन अबी मुईद जैसे लोग जो दोस्त के चक्कर में आकर जो है हिदायत को छोड़ दिए, वो खास तौर पर क्या कहेंगे कि काश के मैं फलां को अपना दोस्त नहीं बनाता। इसी तरीके से वलीद बिन मुगीरा, जिसका सूरत नजम के अंदर जो है तफसीर के अंदर आया था, अफरअयतल्लज़ी तवल्ला, क्या आपने उस शख्स को नहीं देखा कि जिसने रूगर्दानी की। वलीद बिन मुगीरा जो है ईमान कबूल करने के करीब चला गया था, उनके दोस्तों ने कह दिया कि तुमको खुदा के अजाब का डर हो रहा है, तुम्हारा अजाब मैं अपने सर पर ले लूँगा, तुम छोड़ो इस चीज़ को और जो है कितना पैसा दे दो और जो है मैं तुम्हारा अजाब जो है अपने सर पर ले लूँगा। गोया कि वो भी जो है भटक गया, अपने दोस्त के बातों में आकर भटक गया। तो वो लोग ऐसे लोग जो जालिम लोग होंगे, काफिर लोग होंगे, यही कहेंगे कि आए काश कि हाय मेरी शामत, काश कि मैं रसूल की पैरवी कर लिया होता, काश मैं रसूल के रास्ते पर होता, काश कि मैं फलां को दोस्त ना बनाता। इसलिए जो है इंसान जो है सही लोगों के सोहबत में रहना चाहिए, नेक लोगों की सोहबत में रहना चाहिए। आम तौर पर यारी को निभाने के लिए, दोस्ती को निभाने के लिए आदमी जो है सीधे रास्ते को ठुकरा देता है और गैरों की नक्काली करता है और गैरों के तरीके को ईजाद करता है और गैरों के तरीके पर चलने की क्या करता है, वो कोशिश करता है आम तौर पर दोस्तों को खुश करने के लिए। इसलिए जो है नेक लोगों की दोस्ती को कायम रखना चाहिए, नेक लोगों के साथ दोस्ती रखनी चाहिए। और जो है फरमाया गया कि जो है क़यामत के दिन जालिमों के ऊपर वो दिन क्या होगा, बड़ा सख्त होगा। हर इंसान वहाँ पर परेशान हाल होंगे, लेकिन खुसूसी तौर पर काफिर लोग ज़्यादा ही परेशान होंगे, क्योंकि उनके पास ईमान नहीं तो उनको हकीकत वहाँ पर नज़र आ जाएगा कि अब हिसाब होने वाला है। बच्चा जब कुछ पढ़ता नहीं है, कुछ जानता नहीं है, उसको जो एग्ज़ाम हॉल के अंदर बैठा दिया जाए, वो इस बात को जानता है कि मैं फेल होने वाला हूँ, मुझे कुछ आता ही नहीं है, न कुछ वर्ड आता है लिखने के लिए, न पढ़ने के लिए आता है, मैं क्या लिखूँगा। वो आदमी बच्चा समझ जाता है कि मैं फेल होने वाला हूँ। ऐसे काफिर समझ जाएंगे, हिसाब किताब होने से पहले उस मंजर को देखेंगे, परेशान हो जाएंगे, उनको यकीन होगा कि मेरी हलाकत है, मेरी तबाही है, मेरी बर्बादी है। मैदान महशर का मंजर जो है ये बहुत ख़तरनाक एक मंजर होगा, वहाँ पर लोग जो है परेशान होंगे, अच्छे अच्छे लोग भी जो है वहाँ पर क्या होंगे, परेशान होंगे। और जो है वहाँ पर जो है हज़रत अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम जो है वहाँ पर भी जो है सुकूत को इख्तियार किए हुए होंगे, रहमान का जलाल होगा, रब तआला का जलाल होगा और जो है लोग दौड़ते हुए आएंगे आदम के पास कि हिसाब जल्दी शुरू नहीं हो रहा है, अल्लाह से दरख्वास्त करें कि जल्दी हिसाब किताब शुरू हो जाए। हज़रत आदम कहेंगे इब्राहिम के पास जाओ, इब्राहिम कहेंगे मूसा के पास जाओ, मूसा कहेंगे ईसा के पास जाओ। गोया कि अंबिया किराम के ऊपर भी जो है एक तरह का वहाँ पर सख्ता तारी होगा। फिर जो है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश की वजह से लोगों का वहाँ पर हिसाब व किताब शुरू होगा। तो मैदान महशर का जो मंजर होगा ये गोया के एक अजीब मंजर होगा, और उस मंजर के अंदर जो है वहाँ पर इत्मीनान में वह लोग होंगे और जो है ऐश के अंदर वह लोग होंगे, खुशहाली के अंदर वह लोग होंगे, और आसान हिसाब और जो है उन लोगों का होगा जो दुनिया के अंदर ईमान के साथ गए होंगे और ईमानी ज़िंदगी गुजारे होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा उनके अच्छे अमाल होंगे। तो वो वहाँ पर जो है कुछ वक्त ऐसा होगा जब हिसाब किताब शुरू होगा, जब उनको रिजल्ट आएगा तो दाहिने हाथ में जब नामा अमाल मिलेगा तो वो वहाँ पर क्या होंगे, खुशो खुर्रम होंगे। काफिर लोग जो है बार बार कहते रहेंगे हाय मेरी शामत, हाय मेरी शामत, आए काश कि मैं जो है मोजिज़ा का यकीन कर लेता, नबी जो बात बताए थे उसको तस्लीम कर लेता तो आज मेरी शामत नहीं होती। बहरहाल उस वक्त जो है काफिर जितना भी अफसोस कर लें, उस वक्त का अफसोस करना कुछ भी फ़ायदा नहीं देगा। इसलिए इस दुनिया के अंदर रहते हुए जो है खुसूसी तौर पर हमें इन वाक़ियात से, इन आयतों से,
इबरत हासिल करनी चाहिए। और जो है रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पेशिंगोई है, जो इरशादात हैं, जो हदीसें हैं, इनके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को ढालनी चाहिए। और जो है जो कुरान मजीद के अंदर जो पैगामात दिए गए हैं, इन पैगामात के मुताबिक अगर हम अपनी ज़िंदगी को ढालेंगे, अपनी ज़िंदगी को गुजारेंगे, तो उस दिन की शर्मिंदगी से हम बच जाएंगे और उस दिन हम पूरे तौर पर क्या हो जाएंगे, कामयाब हो जाएंगे। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ फरमाएं कि अल्लाह ताला जो है उस दिन की रुसवाई से, खुसूसन मैदान महशर की रुसवाई से सारी उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमाए। और अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को कुरान मजीद सीखने सिखाने, समझने समझाने और कुरान के तर्ज के मुताबिक अल्लाह हम सबको अपनी ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुभानल्लाहि व बिहम्दिही, سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.